तीन वायर तो होते हैं, एसी वाले हो गए, एक रनिंग हो गया, स्टार्टिंग हो गया, कॉमन हो गया। और जो तीन वायर है ये कौन से होंगे? एक पे आएगी वीसीसी, दूसरे पे आएगा पीडब्ल्यूएम सिग्नल, इस मोटर से निकलेगा। और क्या नाम है तीसरा वाला जो होगा वो होगा ग्राउंड। यानी कि एक कनेक्शन तो हो गया इसमें वी आउट जो लिखा हुआ है, ये निकलेगा पीडब्ल्यूएम सिग्नल, और दूसरा होगा वीसीसी, और तीसरा होगा ग्राउंड। तो 6 वायर की मोटर होगी ये। और इसमें भी दो तरह की मोटर आती है, एक 5 वोल्ट से ऑपरेट होने वाली होगी, और दूसरी मोटर आपको मिलेगी 9 वोल्ट से लेके 12 वोल्ट।